हेलो गाइस, आज मैं बनाने जा रहा हूँ एक एरोप्लेन मेरे लेगोस के साथ। तो चलो शुरू करते हैं। ये है मेरे कुछ लेगोस, इनके साथ मैं जो एरोप्लेन बनाऊंगा। मेरे को तो वो बहुत अच्छी लगी। आप लोग बता सकते हैं कि आपको कैसी लगी। ब्लॉक्स ग्रीन कलर के मैंने कुछ ब्लॉक्स लिए, पेस्ट इनको पीछे की तरफ लगाओ ऐसे। ऐसे हालांकि मैंने इस एरोप्लेन को कई बार बनाया है, बट ये कभी मजबूत नहीं बनी। आज मैं प्रार्थना करूंगा कि ये ज़रूर मजबूत बने, क्योंकि वैसे तो मैंने इसको जितनी बार भी बनाया है, मैं जैसे इसको उड़ाने की कोशिश करता तब ये टूट जाती। पर शायद से आज ये ना टूटे, इसकी तो मैं प्रार्थना करूंगा। लेगोस बट मेरे को तो ये बहुत अच्छी लगती है। आप लोग ज़रूर बताइएगा। चलो अब इसमें कुछ मेन चीज़ें ऐड कर देता हूँ मैं। यस, मिल गई। इसका आगे का तो बेस रेडी हो गया है। अब बस इसको साइड से लुक और पीछे से लुक देना रह गया है। ब्लैक और अब मैं कुछ इन पे लाइट्स ऐड करने जा रहा हूँ, जो कि थोड़ी अजीब ही रंग की है। आप चाहें तो इन नीचे वाले ब्लॉक्स को हटा सकते हैं, तो ये और ज़्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ पे एक ब्लॉक लग चुका है, यहाँ दूसरा, और अब यहाँ के लिए मैं चुनता हूँ नीले रंग को, क्योंकि मेरे ख्याल से नीला रंग यहाँ पे अच्छा लग रहा है। ये रहा नीला रंग। लेकिन इसमें कुछ कमी है, इसीलिए मैं इसके पंखों को और बड़ा कर दूंगा। और अब लग रहा है ना बिल्कुल प्लेन। मेरा प्लेन तो बनके तैयार है। अब आप लोगों को दिखाने तक 1 2 3 माय प्लेन। आप लोग ज़रूर बताइए कि ये कैसा लगा आप लोगों को।